दोस्तों, क्या आपके मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ कम यानी स्लो हो गई है और आप उसे ठीक करना चाहते हैं, तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं? आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसी हिडन सेटिंग्स होती हैं, जिनको अगर आप कर लेते हैं, तो दोस्तों आप अपने फ़ोन को यानी फ़ोन के स्पीकर को नए जैसा बना सकते हैं। और जब भी आप अपने मोबाइल से सॉन्ग्स या मूवी देखोगे, तो आपको तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगी, यानी जो साउंड है, वो पहले से काफ़ी ज़्यादा बेटर हो जाएगा। और जो भी इशू होगा आपके फ़ोन के स्पीकर में, वो भी आपका ठीक हो जाएगा, अगर आप इन सेटिंग्स को कर लेते हो, जो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन के स्पीकर से परेशान हैं, तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो, और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके शेयर कर देना। और हाँ, अगर अभी तक आपने टेक चैंपियन कपिल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए नॉलेजेबल और हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ वो हिडन सेटिंग्स जो कि आपको अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई करनी है, ताकि आपके मोबाइल के स्पीकर की जो आवाज़ है वो तेज़ और क्लियर आए। ठीक है दोस्तों? और अगर आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब है, तो उसके लिए भी मैं आपको बताऊँगा, आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूँ वो हिडन सेटिंग्स जो कि आपको अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई करनी है। तो दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर लेता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर लिया है, और सबसे पहले आपको ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र ऐप को। ठीक है दोस्तों? तो चलिए मैं अपने क्रोम ब्राउज़र ऐप को ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर। तो मेरा जो क्रोम ब्राउज़र है वो ओपन हो गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरीके से आपको भी अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। एंड दोस्तों, ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, हम अपने मोबाइल के स्पीकर को क्लीन करेंगे। तो क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है, तो क्लीन करने के लिए आपको सर्च बार दिख रहा होगा, सर्च बार में आपको यहाँ पर टाइप करना है फिक्स माई स्पीकर। ठीक है दोस्तों? तो आपको यहाँ पर सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर, और जैसे ही आप सर्च करोगे फिक्स माई स्पीकर को टाइप करके, तो दोस्तों आपके सामने जो ऊपर वाली लिंक है वो आ जाएगी फिक्स माई स्पीकर की। ठीक है? तो इस पर दोस्तों फर्स्ट वाली लिंक पर क्लिक करना है आपको, और जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे, तो आपकी जो वेबसाइट है फिक्स माई स्पीकर की, वो ओपन होके आ जाएगी। ठीक है दोस्तों? एंड अब आपको क्या करना है, अब आपको सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की आवाज़ को, यानी वो जो वॉल्यूम होता है, उससे वॉल्यूम को फुल कर देना है। एंड फुल करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, और जैसे ही दोस्तों आप नीचे आओगे, तो दोस्तों आपको एक बटन मिलेगा बूंदे टाइप का कुछ, तो आपको यहाँ पर इस बटन पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। ठीक है? और जैसे ही आप क्लिक कर दोगे, तो आपको एक आवाज़ सुनाई देगी। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों, इस तरीके की आवाज़ आपको यहाँ पर सुनने को मिलेगी, और इस साउंड को आपको थोड़ी देर चलने देना है। इससे होगा क्या, इससे दोस्तों आपके मोबाइल का जो स्पीकर है उसमें पानी या कचरा या डस्ट होगा, वो साफ़ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों? तो पहला ट्रिक तो ये हो गया। तो इस सेटिंग को करने के बाद भी अगर साउंड कम आ रहा है, तब आपको क्या करना है, तो दोस्तों तब आपको दूसरा तरीका अपनाना है। दूसरा तरीका क्या है, चलिए वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। ठीक है दोस्तों? तो सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करते हैं, और जैसे ही दोस्तों प्ले स्टोर को आप ओपन करोगे, तो आपको यहाँ पर सर्च करना है, सर्च बार में वॉल्यूम बूस्टर। ठीक है दोस्तों? वॉल्यूम बूस्टर करके आपको यहाँ पर टाइप कर देना है और सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च कर दोगे, तो आपके सामने ये जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आपको शो होने लग जाएगी, और इस एप्लीकेशन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों, ये काफ़ी ट्रस्टेबल ऐप है, यानी एप्लीकेशन है। आप नीचे आओगे, देखोगे यहाँ पर तो 50 मिलियन प्लस लोगों ने इसे डाउनलोड करके रखा है अपने मोबाइल के अंदर। ठीक है दोस्तों? तो आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो, और यहाँ से इसे आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना, और इंस्टॉल हो जाएगी, तो उसके बाद में आपको इसे ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये कुछ इस तरीके से आता है, मतलब छोटे से एरिया में ये आपके सामने आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर सेटिंग्स का जो लोगो दे रखा है उस पर क्लिक करना है, और इस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। तो सेटिंग्स पर आपको क्लिक कर देना है, एंड इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको शो वॉल्यूम कंट्रोल, इन दोनों टिक्स पर टिक कर देना है। अगर ये ऐसे है, तो आपको इस पर टिक कर देना है। एंड इसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट। ठीक है दोस्तों?
तो मैक्सिमम अलाउड बूस्ट पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको इसे 60% पर सेट करके रखना है। आप अगर आप 60% से ऊपर रखते हैं तो दोस्तों इससे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो डैमेज भी हो सकता है। तो इसलिए आपको इसे 60% पर सेट करके ही रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। तो इसे करने के बाद आपको इस पर बैक आ जाना है। थोड़ा सा बैक आओगे तो आपको यहाँ पर 2 ऑप्शन मिलेंगे, वॉल्यूम 10% और बूस्ट 31%। ठीक है दोस्तों? तो ऊपर वाला तो आपका जो साउंड है मोबाइल का उसे कंट्रोल करता है, इस तरीके से आप देख सकते हो। तो इससे आपका जो साउंड है वो कंट्रोल होगा। एंड दोस्तों नीचे है बूस्ट वाला सिस्टम। तो बूस्ट वाली जो सेटिंग है उसे दोस्तों आपको यहाँ पर 20% पर सेट करके रखना है। एंड दोस्तों अब आपको अपने मोबाइल का जो म्यूज़िक है वो सुनना है, यानी कोई भी सॉन्ग प्ले करके आप सुन सकते हो। अगर ये आवाज़ आपको कम लगती है तो इसे 20 से बढ़ाकर 40 कर देना, जैसे मैंने कर दिया है। और 40% पर भी अगर आपको आवाज़ कम लगे तो आप इसे 60% कर देना। और जैसे ही आप इसे 60% कर दोगे तो आपकी जो स्पीकर की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ को लाउड कर सकते हैं और जो आपका साउंड है वो काफ़ी क्लियर और काफ़ी अच्छा आपको सुनाई देने लग जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके, कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं कपिल कुमार मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।